الحمد لله كفى والصلاة والسلام على من اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر صدق الله العظيم حضرات علماء کرام اور آپ تمام عزیز بھائیوں بزرگوں, ہم سب کے لیے یہ خوشی کا موقع ہے کہ ایک نئی مسجد کے افتتاح کے عمل میں ہم لوگ شریک ہو رہے ہیں. آج یہاں پہلی نماز ادا کی جائے گی اور انشاءاللہ یہ مسجد قیامت تک آباد رہے گی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے یہاں ہونے والے تمام اچھے اعمال میں سے ہم سب کو زندگی میں بھی اور زندگی کے بعد بھی حصہ عطا فرمائے. میرے بھائیو, سب سے پہلے تو میں اس علاقے کے لوگوں کو, جن میں سے اکثر لوگ غریب طبقے کے ہیں, پاور لوم کے مزدور ہیں, ان لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑی محنت سے, بہت دلچسپی سے مزدوری کرتے ہوئے, اپنے کاموں کو انجام دیتے ہوئے اس مسجد کی تعمیر میں حصہ لیا. یہ بہت بڑی بات ہے. اکثر لوگ اس مسجد کی تعمیر میں حصہ لینے والے, یہاں خدمت کرنے والے, ان سے مجھ کو واقفیت ہے, آتے جاتے ہیں, تو مجھ کو یہ اندازہ ہے کہ بیچارے بہت ہی محنت کرنے والے اور مسجد کی خدمت کرنے والے لوگ ہیں, اس لیے دل کی گہرائیوں سے ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس مسجد کی خدمت کے ذریعے ان کے لیے جنت کا انتظام فرمایا. ایک حدیث پاک میں یہ بات آئی ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. اس دن اللہ تعالیٰ 7 قسم کے لوگوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا. ان میں سے ایک شخص وہ بیان ہوا جس کا دل مسجد سے اٹکا رہتا ہے. حدیث پاک کے الفاظ ہیں, کان قلبہ معلقا بالمساجد, جس کا دل مسجد سے اٹکا رہتا تھا. اس حدیث شریف کے حوالے سے میں یہ عرض کرتا ہوں, اور جن لوگوں نے اس مسجد کی تعمیر میں حصہ لیا, خدمت کی, ان کو بشارت کے طور پر یہ بات کہتا ہوں کہ آج آپ مسجد کے سائے میں ہیں, کل اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے. حدیث پاک کے الفاظ سے یہی اشارہ ملتا ہے کہ اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا, اور اس عرش کے سائے میں اللہ تعالیٰ اس شخص کو بھی رکھے گا جس کا دل مسجد سے اٹکا رہتا تھا. اپنے لیے بھی, اس لیے کہ ہم سب محتاج ہیں, اور آپ کے لیے بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس مسجد میں پہلی نماز ادا کرنے کی برکت سے ہم سب کی مغفرت فرما دیں. جب مسجد نبوی بن رہی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود پتھر اٹھا کر لا رہے تھے. مسجد حضور نے بنوائی نہیں تھی, بنائی تھی. یہ جملہ یاد رکھیے گا, مسجد حضور نے بنوائی نہیں تھی, بنائی تھی, یعنی مسجد کی تعمیر میں بنفس نفیس شریک ہوئے تھے, اور کسی مزدور نے کام نہیں کیا تھا, صحابہ نے کام کیا تھا. یعنی صحابہ
और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिलकर मस्जिद बनाई। तो जिस वक्त मस्जिद की तामीर हो रही थी, लोग पत्थर उठाकर ला रहे थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पत्थर उठाकर ला रहे थे, तो सहाबा ने उस वक्त कहा, नकफिल मऊनत या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जहमत मत कीजिए, हम आपकी तरफ से मेहनत कर लेंगे, मस्जिद बन जाएगी। तो उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमला इरशाद फरमाया था जिसमें हम सब के लिए तरबियत है, पूरी उम्मत के लिए नसीहत है। सहाबा ने कहा, आप जहमत मत कीजिए, हम मस्जिद बना लेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस तरह तुम अल्लाह के अजर के मोहताज हो, मैं भी अल्लाह के अजर का मोहताज हूँ। जैसे तुम सवाब चाहते हो, मैं भी सवाब चाहता हूँ। आप गौर कीजिए कि हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर इस कायनात में नेक बुजुर्ग परहेजगार कौन होगा, और आप के पास आमाल का जो जखीरा था कायनात में किसके पास होगा। खुद आपने फरमाया, इन्नी अख्शाकुम लिल्लाहि वातकाकुम, कि मैं सबसे बढ़कर अल्लाह से डरने वाला हूं, सबसे ज्यादा अल्लाह का तकवा मेरे दिल में है। कायनात में सबसे बुलंद मर्तबा अगर किसी की हस्ती है तो वह हमारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती है। लेकिन आपने ये फरमाया कि जिस तरह तुम अल्लाह के अजर के मोहताज हो, मैं भी अल्लाह के अजर का मोहताज हूँ। गोया के हुजूर ने यह तरबियत दी कि तुम में से हर शख्स नेकी की तलाश में रहे, भलाई की तलाश में रहे, कोई मौका हाथ से जाने न दे। अगर कोई बज़ाहिर छोटी से छोटी नेकी भी हो, हम उसको अंजाम दें ये सोचकर कि हो सकता है अल्लाह ताला इसी की बरकत से मेरी मग़फ़रत फरमा दे। खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर दी कि तुमसे पहले के लोगों में एक शख्स था, रास्ते से गुजर रहा था, रास्ते में कोई तकलीफ देने वाली चीज थी, उसने उस तकलीफ देने वाली चीज को, झाड़ी हो, कांटा हो, कोई ठोकर रुकावट हो, उसको उठाकर उसने रास्ते के किनारे कर दिया, ये सोच करके दूसरे रास्ता चलने वालों को आसानी होगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर दी कि अल्लाह ने उसके इस अमल के सिले में उसकी मग़फ़रत फरमा दी। बज़ाहिर छोटा सा अमल है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबर दे रहे हैं कि उसकी मग़फ़रत इस अमल की वजह से हुई। एक और हदीस में ये बात है कि अहले जन्नत झांक कर जहन्नम के लोगों को किसी वक्त देखेंगे, तो जहन्नमी लोगों में से एक शख्स एक जन्नती को पुकारेगा। ध्यान से बात सुनिए, जहन्नमी लोगों में से एक शख्स एक जन्नती को पुकारेगा और उससे ये कहेगा, तुमने मुझको पहचाना। जहन्नमी कहेगा, तुमने मुझको पहचाना? जन्नती कहेगा, नहीं पहचाना, कौन हो तुम? तो वो जहन्नमी शख्स कहेगा, याद करो दुनिया में एक मर्तबा तुमको सख्त प्यास लगी हुई थी और तुम रास्ते से गुजर रहे थे, तुमने मुझसे पानी मांगा था, मैंने तुमको पानी पिलाया था, तुम्हारी प्यास बुझाई थी, याद आया? वो जन्नती कहेगा, हाँ अब याद आ गया कि तुमने दुनिया में मेरे साथ अच्छा सुलूक किया था, एक गिलास पानी पिलाया था, एक गिलास पानी पिलाया था। वो जन्नती शख्स अल्लाह की बारगाह में कहेगा, हदीस पाक में है, वो अल्लाह की बारगाह में कहेगा कि अल्लाह, इस शख्स ने दुनिया में मेरे साथ अच्छा सुलूक किया था,
प्यास के वक्त मेरी प्यास बुझाई थी, तू मेरी सिफारिश इसके हक में कबूल कर ले और इसको जहन्नम से निकाल दे। हदीस में है कि अल्लाह ताला उस जन्नती की सिफारिश कबूल करेगा और उसको जहन्नम से निकाल कर जन्नत में दाखिल कर देगा। बज़ाहिर कितना छोटा सा अमल है, लेकिन अल्लाह ताला किस अमल किए के बदले में माफ़ कर देगा हम नहीं कह सकते। तो हमेशा नेकी की तलाश में रहना चाहिए और मस्जिद के इफ्तिताह के अमल में शरीक होना ये बज़ात खुद बहुत बड़ी नेकी है। और मस्जिद से जुड़ी हुई चीज़ों में शरीक होना, यानी मस्जिद की तामीर में हिस्सा लेना, सफाई करना, खिदमत करना, मस्जिद को साफ सुथरा रखना, मस्जिद की ज़रूरियात का इंतज़ाम करना, ये सब बहुत बड़ी बड़ी नेकियां हैं। आप गौर कीजिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मकाम कितना ऊंचा है, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का दर्जा कितना बुलंद है। हज़रत इब्राहीम के बारे में तो आप पढ़ेंगे कि अबुल अंबिया है, नबियों के बाप हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी औलाद में हैं, हज़ारों पैगंबर उनकी औलाद में पैदा हुए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। हज़रत इस्माईल उनके फर्जंद हैं, वो भी पैगंबर हैं, और हज़रत इस्माईल ही की नस्ल में आगे चलकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। हज़रत इब्राहीम से जो सिलसिला चला है, जो नसब चला, वो दो बेटों से चला। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, एक हज़रत इस्माईल, एक हज़रत इसहाक। हज़रत इसहाक से जो सिलसिला आगे चला, उनके बेटे थे हज़रत याकूब। वो जो सिलसिला चला उसको बनी इसराइल कहते हैं, यहूदी वही है, बनी इसराइल कहलाते हैं। वो हज़रत इब्राहीम के बेटे हज़रत इसहाक की नस्ल से, और उसी पुश्त में, उसी नस्ल में अंबिया पैदा हुए, बड़े बड़े नबी पैदा हुए। लेकिन हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से जो सिलसिला आगे चला उसमें कोई नबी नहीं पैदा हुआ। हाँ, आखिर में अल्लाह ताला ने उसी सिलसिले में हमारे आका हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा फरमाया। बनी इस्माईल से आप थे, हज़रत इस्माईल की नस्ल से थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद हैं हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। अब सुनिए जो सुनाना था। इतने बड़े बड़े पैगंबर हैं, लेकिन आप कुरान में पढ़िए कि इन दोनों पैगंबरों को हुक्म हुआ था कि मस्जिद को साफ सुथरा रखें। मस्जिद की खिदमत, सफाई सुथराई उनको दी गई। अहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तहिरा बैतिया लित्ताइफीन वल आकिफीन, पहले पारे में सूरह बकरा में। हज़रत इब्राहीम, हज़रत इस्माईल को कहा गया मेरे घर को, मस्जिद को साफ रखो, तवाफ़ करने वालों के लिए, एतिकाफ़ करने वालों के लिए, रुकू सजदा करने वालों के लिए साफ रखो। अंतहिरा, पाकी सफाई का एहतमाम करो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक खातून मस्जिद नबवी की सफाई करती थी, रात को आती थी, पानी भर देती थी, झाड़ू लगा देती थी। उनका इंतकाल हो गया, लोगों ने उनको दफना दिया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर नहीं दी। रात के वक्त इंतकाल हुआ था, दफना दिया। और यहाँ ठहर के आपको ये बताऊं कि आम सहाबियात में है, आम सहाबियात में है, मशहूर नहीं है, इतनी आम है कि उनका नाम तक रिवायतों में नहीं मिलता है। बुखारी में जहाँ ये रिवायत आई है, बुखारी की शरह लिखने वाले कहते हैं बावजूद तलाश के नाम नहीं मिल पाया, यानी गुमनाम सहाबिया है। सिर्फ इतना मिलता है कि वो मस्जिद की सफाई करती थी, खिदमत करती थी।
तो इंतकाल हुआ, रात के वक्त इंतकाल हुआ था, उनको सहाबा ने नमाज पढ़ के दफना दिया। हुजूर को खबर नहीं दी कि जहमत होगी, हुजूर की राहत का ख्याल करके खबर नहीं दी। चंद दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि मस्जिद की सफाई पहले जैसी नहीं होती, तो आपने पूछा वो जो खातून आती थी नहीं आ रही, तो उन लोगों ने कहा हजरत उनका तो इंतकाल हो गया, अल्लाह को प्यारी हो गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब जो बात फरमाई वो आपको सुनाना था, मस्जिद की खिदमत का हुजूर के दिल में कैसा मर्तबा है, कैसी अजमत है वो सुनिए। हुजूर ने इरशाद फरमाया तुम्हें मुझे खबर करनी चाहिए थी, उनके जनाजे की नमाज मैं पढ़ाता। फिर आप तशरीफ ले गए, सिर्फ इतना नहीं कि आपने जुबान से इरशाद फरमाया, आप सहाबा के साथ उनकी कब्र पर तशरीफ ले गए और कब्र पर खड़े होकर आपने उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ फरमाई। एहतमाम से उनकी कब्र पर तशरीफ ले गए, उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ फरमाई। एक रिवायत में है कि उनके लिए गायबाना जनाजे की नमाज अदा फरमाई। आप सोचिए कि हुजूर का तशरीफ ले जाना, इतने एहतमाम से मग़फ़िरत की दुआ फरमाना कोई मामूली बात है? ये सिर्फ इसलिए था कि वो मस्जिद की खिदमत करती थी, मस्जिद की सफाई करती थी। आज आप अपने माशरे में देखें, हम में से किसको ये तौफीक होती है कि वो मस्जिद में सफाई करे? हम लोगों का काम अगर है तो इतना कि मुअज्जिन ने जो सफाई की है उसमें कोई ऐब तलाश करे, यहां नहीं हुआ, वहां नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ, वैसा नहीं हुआ, मुअज्जिन पे बिगड़ेंगे, उसको बुरा भला कहेंगे। हालांकि मुअज्जिन की इज्जत करनी चाहिए, इमाम की इज्जत करनी चाहिए, हमारे यहां इसका ख्याल नहीं है। इमाम मुअज्जिन को हम अल्लाह ताला की तरफ से जो रुतबा मिला हुआ है माफ कीजिएगा, लेकिन बात यही सच है कि हम उस रुतबे की अजमत को नहीं समझते, हम उनको मुलाजिम समझते। इसीलिए जो आएगा मुअज्जिन किधर, मुअज्जिन भी नहीं बोलते, बागी, बागी साहब किधर है, वो जैसे मुर्गा बांग देता है हम कह रहे हैं बागी साहब किधर है, मुअज्जिन भी नहीं कहते, इज्जत से नाम लेना चाहिए। कहीं कहीं ऐसे मुअज्जिन हैं, बल्कि अक्सर ऐसी जगह हैं जो उम्र दराज होती है, कम उम्र लोग भी उनके साथ ऐसा रवैया रखते हैं जो किसी तरह मुनासिब नहीं। एक तो उनका रुतबा, दूसरे उनकी उम्र। हमने समझा मस्जिद की सफाई उसी की जिम्मेदारी है, हम आप किस लिए हैं? हम मस्जिद की सफाई क्यों नहीं करते? हमें अजर नहीं चाहिए? अल्लाह ताला पैगंबरों को कह रहा है कि मस्जिद साफ रखो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद की सफाई करने वाली खातून को मग़फ़िरत की दुआ दे रहे हैं, हमें नहीं चाहिए मग़फ़िरत की दुआ? मस्जिद की तामीर में हम यहां तक शरीक हो गए कि हमने कुछ पैसा दे दिया, हम समझते हैं जिम्मेदारी हमारी अदा हो गई, ऐसा नहीं। और इमाम मुअज्जिन का जो मकाम है उसको हमें समझना चाहिए, उनकी इज्जत लाजिम है। जरा कोई मामूली बात होती है हम लोग उनकी इज्जत के दरपे हो जाते हैं। कितने मुसल्ली तो ऐसे बेतौफीक हैं कि यहां वहां बैठ के अपने ही इमाम की गीबत करते रहते हैं, इमाम ने ऐसा किया, इमाम ने वैसा किया, निहायत नाजेबा बात है। कितने ऐसे हैं जो इस पर मामूर हो जाते हैं कि बस वो गलती निकालेंगे और किसी तरह इमाम को रुख्सत करेंगे। हम समझते हैं कि ये हमारा अमल बहुत अच्छा है, आखिरत में मालूम होगा कि ये कितना नुकसान दे। कुछ लोग कहते हैं हमने फला इमाम को निकाल दिया, उनका उनकी तनख्वाह बंद करवा दी, जो सिलसिला था उनका पैसे मिलने का रुकवा दिया, वगैरह वगैरह। ये नहीं समझते कि अगर आपने दुनिया के एतबार से उसको कुछ नुकसान पहुंचाया है
तो वो दुनिया का नुकसान है, आपने अपनी आखिरत बर्बाद कर ली। हज्जाज इब्ने यूसुफ जालिम शख्स था, एक बहुत बड़े बुजुर्ग को, अल्लाह वाले को कत्ल करने जा रहा था। लोगों ने कहा मत करो, माना नहीं। तो जब उसने हुक्म दिया जल्लाद को कि तलवार से इनकी गर्दन उतार दो, तो वो बुजुर्ग हंसने लगे। तो हैरत हुई उसको, खुद को भी हैरत हुई, लोगों को भी हैरत हुई कि ये तो कत्ल का हुक्म दे रहा है और ये हंस रहे हैं, ये क्या बात हुई, समझ में नहीं आई बात। तो वो उन बुजुर्ग से पूछा गया कि आप हंस क्यों रहे हैं? तो उन्होंने एक बात कही कि मैं इसलिए हंस रहा हूं कि ये जालिम समझ रहा है कि मुझको नुकसान पहुंचाएगा, ये मेरी दुनिया बर्बाद कर रहा है लेकिन इसकी अपनी आखिरत बर्बाद हो रही है, आखिरत में ये पकड़ा जाएगा, इस पर मुझको हंसी आ रही है। आप इस हकीकत को समझें कि जो चीज जिस दर्जे की है हमें उसको वहीं रखना चाहिए, इमाम मुअज्जिन की इज्जत करनी चाहिए, मस्जिद का माहौल अच्छा बनाना चाहिए। ये बात भी बहुत समझने की है कि हम लोग मस्जिद में वो माहौल कायम करें जो अल्लाह की और उसके पाक रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंद है। आज हमारी मस्जिदें उन आमाल से खाली हैं जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मस्जिद में होते थे, हमारी सोच महदूद हो गई। मस्जिद में ऐसे लोग जिम्मेदार हो जाते हैं जिनको समझता ही नहीं है कि मस्जिद में क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, वो बेचारे उनको अता पता ही नहीं है। इसलिए कोई चीज होती है वो कहते हैं मस्जिद में ये मत करो, बस मस्जिद में नमाज होगी। उनसे कोई पूछे, अक्ल के दुश्मन, हुजूर की मस्जिद में क्या क्या होता था तुमको मालूम है? कभी तुमने पढ़ा? कभी तुमने किसी आलिम से समझा? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मस्जिद मुसलमानों के लिए मरकज की हैसियत रखती थी, हर काम मस्जिद से होता था। यहां तक के जिहाद के लिए जो लश्कर जाता था वो भी मस्जिद से जाता था और वापस जो लश्कर आता था वो मस्जिद में आता था। माल गनीमत इकट्ठा किया जाता था, मस्जिद में माल गनीमत इकट्ठा होता था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में गरीबों की किफालत मदद मस्जिद से की जाती थी, मस्जिद के जरिए लोगों की किफालत, लोगों की खिदमत, ये अमल जारी था। फैसले मस्जिद में होते थे। आप पढ़ें, हजरत काब इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला मशहूर सहाबी हैं, काब इब्ने मालिक, वो खुद बयान करते हैं कि मेरे एक साथी पर मेरा कर्ज था। ऐसे सहाबी हैं, आपने नाम नहीं सुना होगा, नाम जरा मुश्किल भी है उनका, इब्ने अबी हदरत, ये सहाबी का नाम है। कहते हैं कि उन पर मेरा कर्ज था, मस्जिद में मेरी उनकी बात होने लगी कर्ज के सिलसिले में। मैंने मुतालबा किया, उन्होंने कुछ जवाब दिया, आवाज कुछ ऊंची हो गई। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे में थे जो मस्जिद से जुड़ा हुआ था, मस्जिद से मुत्तसिल था। आपने आवाजें सुनी तो आप निकल कर आए, आपने मुझको आवाज दी, पूछा या काब, काब क्या बात है? मैंने बताया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहीं से इशारा किया, हजरत काब खुद बयान कर रहे हैं मस्जिद में फैसला हो रहा है, हुजूर ने इशारा किया आधा माफ कर दो कर्ज, आधा माफ कर दो, इशारा किया। उन्होंने, हजरत काब इब्ने मालिक ने कहा आधा मैंने माफ किया। तो जो दूसरे थे जिन पर कर्ज था, हुजूर ने उनसे कहा कुम फ़क्ज़ही, कि आप खड़े हो और जो आधा कर्ज है वो अदा कर दो। आधा आपने माफ करा दिया जगह पर, और आधे के बारे में आपने फैसला किया कि तुम अदा कर दो।
ये फैसला मस्जिद में हो रहा है, मस्जिद में हुजूर कौलन अमलन तालीम फरमाते थे, बताते थे कि किस तरह समाज और मुआशरे में लोगों को रहना है। रिवायत में बात मिलती है, वाकिद लैसी की रिवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ रखते थे, सहाबा बैठे हुए थे मस्जिद में, आप कुछ इरशाद फरमा रहे हैं। इतने में तीन लोग आए, तीन अफराद आए, मजलिस है, तीन अफराद आए, लोग बैठे हुए थे, गुंजाइश कम रही होगी। उनमें से एक शख्स आगे बढ़े, थोड़ी सी जगह थी कहीं, उसमें उन्होंने गुंजाइश पैदा करके वहां वो बैठ गए, वहां वो शरीक हो गए मजलिस में। दूसरे साहब जो थे वो मजलिस के बिल्कुल पीछे बैठ गए, और तीसरे शख्स ने इधर उधर देखा और वहां से वो वापस लौट गए, शरीक नहीं हुए। उन्होंने ये ख्याल किया कि लोग हैं, वापस चले गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गुफ्तगू से फारिग हुए तो आपने इरशाद फरमाया, अब देखिए तालीम, आप किस तरह तालीम दे रहे हैं। आपने फरमाया तीन लोग आए, तीन अफराद आए, एक शख्स अल्लाह की तरफ बढ़ा तो अल्लाह भी उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ, दूसरा अल्लाह से शर्मा गया तो अल्लाह ने भी उससे शर्म की, और तीसरा जो लौट गया उसके बारे में आपने फरमाया आरज़ा फ़आरज़ अल्लाहु अन्हु, उसने मुंह मोड़ा तो अल्लाह ने भी उससे मुंह मोड़ लिया। ये इरशाद फरमाया, उसने मुंह मोड़ा अल्लाह ने भी उससे मुंह मोड़ लिया, आरज़ा फ़आरज़ अल्लाहु अन्हु। तालीम दे रहे हैं, बता रहे हैं कि किस तरह आदमी को दीन की तरफ रग़बत करनी चाहिए, शौक जज्बा इंसान के अंदर होना चाहिए, आदमी किस तरह आगे बढ़े, दीन की तरफ सबकत ले जाने की कोशिश करे। हमें यह तालीम दी गई है कि दुनिया में एक दूसरे से मुनाफसत मत करो, मुकाबला मत करो, अगर तुमको सबकत ले जानी है दीन के सिलसिले में आगे बढ़ो। सारिउ इला मग़फिरतिम मिन रब्बिकुम, अपने परवरदिगार की मग़फिरत की तरफ लपक कर आओ, एक दूसरे से इसमें मुकाबला करो। वफी ज़ालिक फलयतनाफ़सिल मुतनाफ़िसून, मुकाबला करना है तो अल्लाह की जन्नत हासिल करने के सिलसिले में मुकाबला करो, अच्छे आमाल में एक दूसरे से सबकत ले जाओ, एक दूसरे से मुकाबला दीन के सिलसिले में करो, आगे बढ़ो दीन के सिलसिले में। हमने इसको पलट दिया, दीन के सिलसिले में तो हम क़िनात पसंद बन गए, और दुनिया के सिलसिले में हमें मुकाबला आराई आ गई, इसने इतनी बड़ी बिल्डिंग बनाई तो मैं इतनी बड़ी बनाऊंगा, इसने ये कार खरीदी तो मैं वो कार खरीदूंगा, इसने ऐसा किया तो मैं वैसा करूंगा। दुनिया में हम मुकाबला कर रहे हैं, दीन में नहीं। हालांकि हमें यह सिखाया गया कि दीन के सिलसिले में आगे बढ़ो। आप पढ़िए, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने यही तो सोचा था कि आज मैं हजरत अबू बकर से दीन के सिलसिले में आगे बढ़ जाऊंगा, ज्यादा माल मैं खर्च करूंगा ताकि इस सिलसिले में सबकत ले जाऊं। जज्बा क्या था? इस सिलसिले में आगे बढ़ जाऊं, यह जज्बा उनके दिल में था। लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक पूरा माल लेकर आ गए, ये आधे ही लेकर गए थे। हजरत उमर से हुजूर ने पूछा क्या लाए हो, उन्होंने कहा आधा माल, खुशी खुशी कहा आधा माल, आधा कहाँ है? घर वालों के लिए छोड़ा है। हजरत अबू बकर से पूछा तुम क्या लाए हो, उन्होंने कहा सारा माल। कहा घर वालों के लिए क्या छोड़ा, ये है रिवायत के अल्फाज हैं। हजरत अबू बकर का जवाब सुनिए, पूछा घर वालों के लिए क्या छोड़ा, हजरत अबू बकर ने कहा उनके लिए अल्लाह उसके रसूल की रजा काफी है, उनके लिए अल्लाह उसके रसूल की रजा काफी है। ये बात कही, उनके लिए अल्लाह उसके रसूल की रजा काफी है। ये जज्बा था सहाबे किराम का कि कुल पूंजी लाकर हुजूर के कदमों पर निछावर कर दी और कहा घर वालों के लिए अल्लाह उसके रसूल की रजा काफी है। सहाबा में यह जज्बा था कि हम दीन के सिलसिले में आगे बढ़ें,
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वे तबूक के मौके पर ऐलान किया था, अल्लाह की राह में खर्च करो, मुश्किल मौका है। ये वही मौका था हजरत अबू बकर जब सारा माल लाए। उस मौके पर अबू अकील अंसारी नाम के एक सहाबी थे, गरीब थे, उनके दोनों हाथ कोहनियों तक कटे हुए थे। जब उन्होंने ये आवाज सुनी तो वो एक यहूदी के यहां गए कि मुझको कुछ मजदूरी दो। गरीब थे, गए। यहूदी कैसे जालिम मुतासिब लोग हैं। आज जो जुल्म ये यहूदी कर रहे हैं ये कोई नई बात नहीं है। ये भेड़िया सिफत लोग, दरिंदा सिफत लोग हैं, और इनकी दरिंदगी आज से नहीं, जमाने से कायम है। आज अगर फलस्तीनी मुसलमानों पर ये जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ रहे हैं और दुनिया उनके जुल्म को देख रही है तो कोई नई बात नहीं है। इन्होंने हमेशा इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ ऐसे ही गलीज करतूत अंजाम दिए हैं। इसीलिए कुरान ने कहा था, लतजिदन्ना अशद्दन्नासी अदावतन लिल्लज़ीना आमनुल यहूद वल्लज़ीना अशरकू। आसमान के नीचे जमीन के ऊपर अगर मुसलमानों की सबसे ज्यादा दुश्मनी रखने वाली कोई गलीज कौम है तो यही यहूदी है। आज जुल्म सितम के पहाड़ ये तोड़ रहे हैं। 8,000 से ज्यादा मासूम बच्चों बच्चियों को शहीद कर चुके हैं। ऐसे नन्हे मासूम बच्चे जिनको जुल्म का मफहूम नहीं समझता, उन्होंने इनको, उन बच्चों को इन्होंने फना के और मौत के घाट उतार दिया। आज हालत यह है कि छोटे छोटे बच्चियां, आप वीडियो देखिए कि छोटे छोटे बच्चे बच्चियां कफन में लपटी हुई लाशों के दरमियान फिर रहे हैं, अम्मी अम्मी कहकर पुकारते हैं, कफन उलट उलट कर लाशें देखते हैं, फिर कहीं माँ की लाश पर नजर पड़ती है तो उससे चिमट जाते हैं और रोते हैं और कहते हैं, अम्मी किसके सहारे तुम हमको छोड़कर चली गई। ये दर्दनाक जुल्म जो आज रुए जमीन पर हो रहा है उसके मुर्तकिब यही यहूदी हैं, जिनको कुरान ने इस्लाम और मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन करार दिया। उस जमाने में भी यहूदियों की यही खसलत थी। अबू अकील अंसारी जब गए, एक माजूर शख्स है लेकिन उस यहूदी ने ऐसी मजदूरी दी जो सख्त थी, डोल से पानी निकालकर बाग की सिंचाई करना। उन्होंने अपने कटे हुए हाथों पर रस्सी लपेटी डोल खींच कर ले जाते थे, किसी दरख्त में रस्सी अटका देते थे, फिर आते थे डोल को अपने हाथों से सहारा देकर गिराते थे। उस जमाने में डोल बहुत बड़े बड़े होते थे, वजनदार होते थे। मेहनत मजदूरी करते करते खून निकलने लगा, हाथ भी जख्मी हो गया, दांतों से खून आने लगा। लेकिन शाम को चंद शेर खजूरें लेकर आए, कुछ घर में दी, घर में फाका था, आधी खजूरें लेकर हुजूर की खिदमत में आए, पेश किया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी हालत देखी, पूछा ये कैसे हो गया। उन्होंने बताया कि अल्लाह के रसूल, आपने ऐलान किया था कि अल्लाह के रास्ते में कुछ खर्च करो, अल्लाह गवाह है मेरे घर में कुछ नहीं था, घर वाले भी फाके से थे, मैं भी, लेकिन आपकी बात खाली जाए ये नहीं हो सकता था। मैंने मजदूरी की और थोड़ी तकलीफ हुई लेकिन कुछ लेकर हाजिर हूं इसकी मुझको खुशी है। हुजूर की आंखों में आंसू आ गए, आपने उन खजूरों को अपने दस्ते मुबारक में लिया और फरमाया, माल बहुत सारा आया हुआ था, आपने कहा कि ये चंद खजूरें इस ढेर पर डाल दो, अल्लाह ताला इसकी बरकत जाहिर फरमाएगा, इसकी बरकत इस माल में जाहिर होगी। आप गौर कीजिए कि सहाबे किराम का जज्बा क्या था। ये नहीं था कि हमारे यहां कुछ नहीं है तो हम इसके मुकल्लफ नहीं हैं। ये जज्बा था कि हम अपने तई अल्लाह के दीन के लिए जो कर सकते हैं हमें करना चाहिए। अगर हमारी इस्तेआत कम है तब भी हम अल्लाह के रास्ते में जो हमारी हैसियत है उसके मुताबिक पेश करें। यह हमारी आखिरत है। यह सहाबा का जज्बा था, यही जज्बा हमें अपनाना चाहिए। दीन के सिलसिले में हम आगे बढ़ने वाले बने,
कुरान पाक में इसकी तरगीब आई है कि तुम अल्लाह की राह में उस माल में से जो अल्लाह ने तुमको अता किया खर्च करो। अल्लाह का करम है, ये मस्जिद तामीर हो गई, आज इफ्तिता भी हो जाएगा। हम ये देखें कि मस्जिद की क्या जरूरत है, हम क्या पेश कर सकते हैं। हमें इस मौके को गनीमत जानना चाहिए। हमारे साथी जो बेचारे इस इलाके के हैं, मेहनत कर रहे हैं, उन्होंने बताया तकरीबन 1.5-2 लाख रुपए कर्ज है मस्जिद पर, और मस्जिद के सामने जो जगह है वो भी खरीदने का मंसूबा है। आबादी यहाँ बस रही है, मस्जिद की कुशादगी के लिए अभी से ये लोग फिक्रमंद हैं। हम आज यहाँ आए हैं, हम भी खुले दिल के साथ, खुले हाथों के साथ, अच्छे जज्बे के साथ, खुलूस नीयत के साथ इस कार्य खैर में हिस्सा लें। ये हमारी आखिरत है, काम कोई रुकता नहीं है और अल्लाह को किसी की एहतियाज नहीं है। हम जो देंगे वो खुद हमारे लिए सरमाया है, हमारे लिए वो अजर आखिरत का जरिया है। सहल इब्ने अब्दुल्ला तुस्तरी रहमतुल्लाह अलैह एक बुजुर्ग गुजरे हैं, उनके पास जो माल आता था वो अल्लाह के रास्ते में खर्च कर देते थे। किसी ने उनसे कहा, बाल बच्चों के लिए कुछ रखते नहीं हैं, सब दे देते हैं। तो उन्होंने कितनी खूबसूरत बात कही, कहने लगे, बताओ अगर एक शख्स को एक मकान से दूसरे मकान में मुंतकिल होना है तो क्या वो पहले मकान में कोई सामान छोड़ेगा, कोई अपनी चीज उस मकान में बाकी रखेगा? लोगों ने कहा नहीं, सब ले जाएगा। इरशाद फरमाया, मुझे भी इस दुनिया के मकान से आखिरत के मकान की तरफ जाना है, मैं नहीं चाहता कि इस दुनिया में कोई चीज छोड़ूं, जो है वो आखिरत के लिए भेज देता हूं, जो है अपनी आखिरत के लिए लुटा देता हूं। हजरत बायजीद बुस्तामी से पूछा गया, जकात कितने माल पर फर्ज होती है? उन्होंने कहा, मैं अपने मसलक के मुताबिक जवाब दूं या उलमा के मसलक के मुताबिक? पूछने वाला जहीन था, उसने सोचा इनका कौन सा नया मसलक होगा, वही कहेंगे ना जो उलमा कहते हैं, इनका कौन सा मसलक? तो कहा दोनों बता दीजिए। तो उन्होंने कहा कि उलमा का मसलक तो यह है कि इतना इतना माल जमा हो तब जकात, साल गुजर जाए जकात फर्ज होगी। मसला बताया, कहा आपका मसलक क्या है? इरशाद फरमाया, हमारा मसलक ये है कि इतना माल ही मत जमा होने दो जिस पर जकात फर्ज हो, उससे पहले पहले खुदा की राह में माल खर्च कर दो, हमारा मसलक तो ये। हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह आधी से जायद दुनिया के हुक्मरान हुए, आधी से जायद दुनिया पर उनकी हुकूमत थी, और इस अदल और इंसाफ के साथ हुकूमत की कि जिस दिन उनका इंतकाल हुआ एक ईसाई बादशाह ने यह कहा, वो रो रहा था, कुछ मुसलमानों ने जो उसके यहां गए हुए थे दरबार में पूछा, आप क्यों रो रहे हैं, हमारे खलीफा का इंतकाल हुआ है, आप क्यों रोते हैं? तो उसने कहा, ईसाई बादशाह है, उसने कहा, हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज ऐसे मुनसिफ आदिल नेक सीरत इंसान थे कि हमारा ये एतिकाद है कि अगर हजरत ईसा अलैहि सलाम के बाद कोई मुर्दों को जिंदा कर सकता था तो वो उमर इब्ने अब्दुल अजीज थे, ऐसे नेक खसलत इंसान थे, इतना अदल इंसाफ उनके अंदर था। अब सुनिए, आधी से जायद दुनिया के हुक्मरान हैं, मगर हालत यह थी कि जिस मुद्दत में वो खलीफा रहे कभी उनके ऊपर जकात फर्ज नहीं हुई, जकात तक फर्ज नहीं हुई। आप गौर कीजिए, जोहद तकवा का यह आलम था। एक दिन घर में आए, कई बच्चियां थी उनकी बेटियां, जो बेटी बात करती थी मुंह पर हाथ रख लेती थी, खिलाफत के जमाने में मुंह पर हाथ रख लेती थी। उनको हैरत हुई, पूछा, बेटियों क्या बात है, क्यों मुंह पर हाथ रखकर बात कर रही हो? तो बेटियां कहने लगी, अब्बू जान हम आपको बताना नहीं चाहते थे मगर आज घर में कोई चीज खाने को नहीं थी, हमने रोटी प्यास से लगाकर खाई है, मुंह से बदबू आ रही है, आपको तकलीफ होगी इसलिए मुंह पर हाथ रख लेती हैं। हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज आखिर को बाप थे, रो पड़े और उन्होंने कहा कि मेरी बेटियों, मेरे सामने दो रास्ते थे, एक रास्ता ये कि मैं खुद भी बहुत ऐश में रहता और तुमको भी बहुत आराम और राहत में रखता और फिर हम सब जहन्नम में डाल दिए जाते, और एक रास्ता ये है कि मैं भी तकलीफ उठा लूं, तुम भी मशक्कत झेल लो
और फिर हम अल्लाह की बनाई हुई जन्नत में चले जाएं, ये रास्ता मैंने तुम्हारे लिए अपने लिए चुना है। ये है वो चीज कि अल्लाह के रास्ते में कुशादा दिली के साथ हम खर्च करें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, बुखारी में है, हदीस कुदसी है, कहते हैं कि अल्लाह ये बात इरशाद फरमाता है, इब्न आदम अनफिक उनफिक अलैक, ए आदम के बेटे तू खर्च कर, मैं तुझ पर खर्च करूंगा, यानी तेरे माल का बदल अता करूंगा। अल्लाह ताला ने माल खर्च करने पर दो वादे फरमाए हैं, एक ये कि माल का बदल दिया जाएगा यानी दुनिया में इवज अल्लाह अता करेगा, और आखिरत में बदला होगा यानी अजर सवाब मिलेगा, आखिरत में अजर सवाब मिलेगा। और कितना मिलेगा हम आज उसका अंदाजा नहीं कर सकते। आप आए हैं आज, आपकी जिम्मेदारी है कि जाते हुए इस मस्जिद का भरपूर तआवुन करें, अल्लाह के अजर पर निगाह रखते हुए मस्जिद की जरूरियात के लिए, कर्ज की अदायगी के लिए, जमीन खरीदने के लिए अपनी वसात अपनी हैसियत के मुताबिक इस अमल खैर में हिस्सा लें, ताकि ये हमारी आखिरत का तोशा हो, हमारी आखिरत के लिए ये नजात का जरिया बने। खुलूस दिल के साथ हलाल कमाई में से कुछ ना कुछ हिस्सा अल्लाह की राह में दें, और मस्जिद से ज्यादा बेहतर जगह माल खर्च करने की और कौन सी हो सकती है? मस्जिद से बेहतर मकाम और कौन सा हो सकता है? मस्जिद की निस्बत अल्लाह ने अपनी जात की तरफ की है। उलमा ये बात लिखते हैं कि सारी चीजों की मिल्कियत तो अल्लाह की है, कोई चीज अल्लाह की मिल्क से बाहर नहीं है। एक अल्लाह का मुल्क है, एक अल्लाह की मिल्कियत है, मिल्कियत सारी चीजों की अल्लाह की है, मालिक अल्लाह है। लेकिन यह नहीं कहा जाता कि यह दुकान अल्लाह की है, यह मकान अल्लाह का है, यह नहीं कहा जाता। हालांकि मिल्कियत असल अल्लाह ही की है, लेकिन मस्जिद के बारे में कहा जाता है कि मस्जिद अल्लाह की है। कुरान में अन्नल मसाजिद लिल्लाह, मस्जिदें अल्लाह की हैं। तो ये खास बात मस्जिद के साथ क्यों जोड़ी गई? हालांकि सारी कायनात का मालिक तो अल्लाह ही है, सिर्फ मस्जिद के साथ ये बात क्यों जोड़ी गई? उलमा ने इसका बेहतरीन जवाब लिखा है कि अल्लाह ने मस्जिद के साथ अपनी निस्बत इसलिए जोड़ी है ताकि सारी कायनात के लोगों को ये बताएं कि ठीक है, कायनात तो सारी मेरी है, मालिक तो मैं ही हूं, लेकिन मैं मस्जिदों को इज्जत देने के लिए अपना नाम मस्जिद के साथ जोड़ रहा हूं, ताकि तुम समझो कि मस्जिद का मकाम और मर्तबा कितना बुलंद है। मैं मस्जिद के साथ अपने नाम की निस्बत जोड़ रहा हूं। وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, मस्जिदें अल्लाह की हैं, इसलिए मस्जिद में अल्लाह के अलावा किसी को न पुकारो। इसलिए मेरे भाइयों, आज आप मस्जिद जैतून हज्जिन हाजी गुफरान इस मस्जिद के इफ्तिताह के मौके पर आए हैं, जाते हुए या नमाज के बाद आप जरूर तआवुन करें, कर्ज की अदायगी की तरफ भी तवज्जो दें, मस्जिद को आबाद रखें। इलाके के लोगों से कहता हूं कि मस्जिद को आबाद रखिए। मस्जिद की जाहिरी और बातिनी तामीर दोनों मुसलमानों पर लाजिम है। जाहिरी तामीर हो गई, बातिनी तामीर जरूरी है, यानी मस्जिद को सजदों से आबाद रखना, मस्जिद वाले आमाल मस्जिद में कायम करना। एक मरतबा फिर इलाके के सब लोगों को, मस्जिद के लिए जमीन वक्फ करने वालों को, जिन खातून की तरफ से ये इस मस्जिद को जिन खातून की तरफ मंसूब किया गया, उनके खानदान के लोगों को सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। दुआगो हूँ कि अल्लाह ताला हम सब की शिरकत को बाईस मग़फ़िरत व नजात बनाए। व आखिरु दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुन्नत पढ़ लीजिए, उसके बाद इंशाल्लाह अभी अजान नहीं हुई, अच्छा ठहर जाइए, अभी अजा होगी इंशाल्लाह हमारे कारी।